माँ की ममता का कोई किनारा नहीं, उसके प्यार जैसा कोई सहारा नहीं। जब भी उलझन में घिर जाता हूँ, माँ से बढ़कर कोई हमारा नहीं। रब से पहले जिसका नाम आता है, हर बच्चे के लब पर माँ ही छाता है। उसकी दुआ से ही रोशन है जिंदगी, माँ का प्यार ही सच्चा नाता है। मेरी माँ के बराबर कोई नहीं। रात भर जाग कर जिसने मुझे सुलाया, हर दर्द में जिसने मुझे सीने से लगाया, वो कोई और नहीं मेरी माँ है, जिसने हर मुश्किल में मेरा साथ